सभी दोस्तों के लिए नमस्कार, जय श्री राधे। और आप सभी लोगों का हृदय से अभिनंदन, बहुत बहुत साधुवाद। और इस दीपावली के उपलक्ष्य में आप लोगों को लेके आए महेश भाई जी बहुत अच्छी सौगात। दीपावली की खुशियों के साथ साथ हम आपके लिए आज लेकर आए 1400 बरस पुराना संकलन। तो कुछ लोगों के लिए नया कुछ प्रमाण बताया जाए जिससे जीवन हित में हो, क्योंकि जीवन की बहुत बड़ी महत्वता है मेरे दोस्तों। जीवन एक बहुत ही, क्योंकि हमारे गोस्वामी तुलसीदास ने रामायण में स्पष्ट किया है कि बड़े भाग्य मानुष तन पावा, असुर दुर्लभ सब ग्रंथ निगावा। पहला सुख निर्मल काया, और सबसे बेस्ट इस बहुत ही अच्छा जीवन। और इस सोशल मीडिया के ज़माने में, वीडियो के ज़माने में, मोबाइल के ज़माने में, यूट्यूब के ज़माने में, फेसबुक के ज़माने में आप सब लोगों के बीच मेरी वाणी जनहित में जारी और रहेगी। तो अच्छी बात, अच्छी भूमिका, अच्छी प्रतिभा को लोग घर बैठे वीडियो बनाकर यूट्यूब पे अपलोड कर, फेसबुक पर अपलोड करके हम जनता जनार्दन के लिए एक अच्छी सुझाव, अच्छा राह, अच्छा उपाय हम बता सकते हैं। तो हम ये चाहेंगे मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों और मेरे प्रिय सभी भाई बहनों, मेरी वीडियो के लिए शेयर करें और मेरे चैनल के लिए सब्सक्राइब कर मेरा हौसला के लिए बुलंद बुलंद करें। और आने वाली वीडियो आपके जनहित में जारी और पूरी जनता जनार्दन के जनहित में जारी होगी, क्योंकि मेरी वाणी जनहित में जारी होती है। तो आज मैं विद प्रमाण के आप लोगों का घर बैठे बहुत सारे रुपए बचाने वाला हूं। तो हम इस पुस्तक का आपको नाम बतलाएंगे, पूरा स्पष्ट दिखलाएंगे। जरा इधर को लेके आओ, इसमें ये दिखाओ क्या है। उधर से नहीं, ऐसे करके देखो, आराम आराम, हिलाओ मत ज़्यादा, ऐसे। ये हम लेकर आए हैं, इस पर स्पष्ट दिख रहा है, देखो मेरे दोस्तों, पतंजलि विश्वविद्यालय की प्राचीन हस्तलिखित ग्रंथ प्रकाशन योजना के अंतर्गत प्रकाशित रूपेण विरचिता योगसत वैद वल्लभाचार्य योगसत की प्राचीन संस्कृत व्याख्या हिंदी भाषा अंतर सहित। तो यह है आयुर्वेदीय चिकित्सा का संपूर्ण प्राचीन ग्रंथ। आयुर्वेद के 100 श्रेष्ठतम योगों का 1400 बरस पुराना संकलन है मेरे दोस्तों। ये 1400 बरस पूर्व संस्कृत में ऐसा लिखा हुआ था। और ये हमारे बाबा रामदेव जी और बाल कृष्ण जी का बहुत बहुत आभार है, बहुत बहुत साधुवाद है, बहुत बहुत धन्यवाद है। तो इसमें से हम आपको सस्ता और अच्छा उपाय बतलाने जा रहे हैं। तो आप लोगों को लेकर चलते हैं हम इस पुस्तक की ओर। इस पुस्तक के माध्यम से हम आप लोगों को जनाना चाह रहे हैं कि हम आप लोगों को दिखाना क्या चाह रहे हैं। इसको आप घर बैठे बना सकते हैं। और एक निवेदन मेरा इसलिए है क्योंकि आप लोग अगर इसको समझ ना पाएँ तो किसी आयुर्वेदिक के जानकार के लिए ये दिखाकर आप योग बनाकर अपने जीवन में अमृत तुल्य औषधियाँ हैं, अपने जीवन में 4 चांद लगा सकते हैं, अपने जीवन को निरोग कर सकते हैं। तो ये श्लोक अर्थ है मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, काकड़ा सिंगी, त्रिकुट, त्रिफला, कंटकारी, भारंगी और पुष्कर मूल एवं 5 लवण यानी 5 नमक, जैसे 5 नमकों के नाम भी इसमें दिए गए हैं, सेंधव, रोचक, काला नमक,
सौरजल, सोचर नमक, विंड और समुद्र, इन सबका चूर्ण बनाकर ऊसर जल के साथ पीना चाहिए। इससे हिक्का यानी हिचकी, सांस, दमा और उद्र बात, कसन यानी खांसी, कफ जैन अरुचि, अरोचक रोग तथा पीनस पुराना जुखाम इत्यादि रोग नष्ट हो जाते हैं। एकदम बेहतरीन आप लोगों की सेवा में लेकर आए हैं हम। इस योग को बनाने में ज़्यादा पैसा का खर्चा नहीं है, बस समझने की बात है। इसको आप बार बार वीडियो चलाकर इसको एक एक अक्षर को पढ़ें, सोचें, समझें और किसी आयुर्वेदिक के आचार्य से सलाह लेकर आप इस योग को बना सकते हैं। और घर बैठे आप लोगों को लेकर आने वाला महेश भाई आपका प्रिय, आपका मित्र, आपका दोस्त, आपका स्नेही, आपका प्रेमी जन लेकर आएगा आपके जीवन में बहार, जो कर देगी आपको जीवन में, आपके जीवन में कर देगी बहुत सारी खुशियों की लहर। तो हम ज़्यादा वीडियो को लंबी ना करते हुए अपनी बारी को विराम देते हैं और मानव होने के नाते आप मेरे वीडियो के लिए आगे शेयर अवश्य करें। देखो इसमें क्या क्या रोग, आप सर्दी का मौसम प्रारंभ होने वाले हैं तो आप अपने जीवन को महका सकते हैं, आनंद कर सकते हैं। तो हम इसी के साथ अपनी बारी को देते हैं विराम और इसी के साथ मेरा जय सिया राम।